हेलो फ्रेंड्स, दिस इज सचिन पांडे एंड आई वेलकम यू ऑल इन माय यूट्यूब चैनल। आफ्टर रिसीविंग सो मेनी रिक्वेस्ट्स फ्रॉम माय स्टूडेंट्स टू अपलोड वीडियोस ऑन इंग्लिश ग्रामर, टुडे आई हैव ब्रॉट माय वेरी फर्स्ट वीडियो ऑन इंग्लिश ग्रामर। बिफोर मूविंग टू द मेजर पार्ट्स ऑफ ग्रामर सच एज टेंसेस, वॉइस, नरेशन, सिंथेसिस, सिंटैक्स एरर एटसेट्रा, इट्स माय ड्यूटी to clear your concept first. Until unless your basics are clear, you will not be able to understand the major and important parts of English language. So without wasting much of our time, let's begin. Today in this very first video, we will be having a detailed study, a detailed analysis. I would try my best to unravel the basics of English grammar. So, if you like my videos, please share, subscribe and comment. And if you have not subscribed my YouTube channel, please subscribe it and press the bell icon so that you can get the latest notifications. So, few important things I have written on the blackboard, but during teaching process, I would explain in detail. So, first of all, let's understand we are here to discuss English language, to clear the basics of English grammar. So let's find out what is a language. Until unless we understand these small things, every now and then I emphasize, I always say that grammar is the backbone of a language. If your roots are not strong, jade agar majboot nahi hai to ped khada nahi reh sakta. So, आपको सबसे पहले अपनी रूट्स पर वर्क करना होगा, आपको बेसिक्स को ध्यान से समझना होगा। एंड आई कैन प्रॉमिस दैट इफ योर रूट्स आर स्ट्रॉन्ग, इफ यू क्लियर योर बेसिक्स, अदर मेजर पार्ट्स दे विल बिकम एक्सट्रीमली इजी फॉर यू। सो लेट्स स्टार्ट। लैंग्वेज, व्हेन एवर वी टॉक अबाउट अ लैंग्वेज, द क्वेश्चन कम्स, व्हाट इज अ लैंग्वेज? From where do we get this language? From where language comes? I would try my best to be in bilingual so that the students who are not good at English, they can also understand. मैं कुछ चीजें हिंदी में भी समझाऊंगा, आपका concept clear हो जाएगा। जब भी हम language की बात करते हैं, every language, language आती कहां से है, लैंग्वेज प्रोड्यूस कहां से हुई, ओरिजिन कहां से हुई, हम लैंग्वेज को समझे कहां से, मिलती कहां से है, तो आप जरा ध्यान से समझिए। एवरी लैंग्वेज हैज सम साउंड, लैंग्वेज कम्स फ्रॉम अ साउंड, देयर आर स्पेसिफिक साउंड्स, वी लिसन दो साउंड्स और उन्हीं साउंड्स की हेल्प से, विद द हेल्प ऑफ दो साउंड्स we understand a language. Language comes out from a sound. अब question आता है, ये sound आया कहां से? Sound comes from alphabet, letters. If we talk about English language, there are 26 letters. 26 letters in English alphabet. One very important thing, I have heard so many students wrongly speaking alphabets. Alphabets is incorrect. Never say alphabets. It is grammatically incorrect. It's always alphabet. Alphabet अपने आप में ही एक family है. A से लेकर Z तक की जो series है, A to Z तक के जो letters हैं, ये अपने आप में एक family है. We pick, you know, A to Z, जितने भी 26 letters, they are the members of alphabet family. हम word को frame करने के लिए, sentence को frame करने के लिए, हम उसी family में से हम members को pick करते हैं. So I hope you will keep this in your mind. It's always alphabet, not alphabets. Here I am writing. Alphabets. It is wrong
it's always alphabet. Alphabet. Always say alphabet. There are 26 letters in English alphabet, in English language, in which there are 5 vowels and 21 consonants. 5 vowels, A, E, I, O, U, they are the 5 vowels. अगर हम A, E, I, O, U को निकाल दें, तो remaining जो letters होंगे इस alphabet family में, they are called consonants. So I hope you have understood what a language is. Now let's move to grammar. What is grammar? अक्सर question आता है, teachers कई बार बच्चों से पूछते हैं, what is grammar? और बच्चे bookish definition को मगअप कर लेते हैं. Grammar is the way, the technique through which we learn how to read correctly, how to write correctly, how to speak correctly. I don't say that this definition is wrong, but never try to mug up. Don't be a crummer. रटने की कोशिश मत करिए, उसको समझने की कोशिश करिए. Understanding is better than learning. जब आप कोई चीज समझेंगे तो आपको life long, आप दूसरों को समझा भी पाएंगे, वो आपके ज्यादा काम आएगी. ग्रामर, जरा ध्यान से देखिए, अगर हम इस वर्ड को ब्रेक करें, ग्रामर आपके समझाने के लिए, आपके कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए है. ग्रामर इज मेड अप, इट इज मेड अप टू वर्ड्स, ग्राम अर. इफ वी ब्रेक दिस वर्ड इनटू टू पार्ट्स, वी गेट टू वर्ड, टू सेपरेट वर्ड्स, ग्राम अर. यू मस्ट हैव हर्ड अबाउट सफिक्स एंड प्रीफिक्स. सफिक्स, प्रीफिक्स, प्रीफिक्स. उपसर्ग और प्रत्यय भी आपने पढ़े होंगे हिंदी में, प्रीमिस, बिफोर. ऐसे वर्ड्स जो किसी वर्ड के पहले लग करके उनकी मीनिंग को चेंज कर देते हैं. डिसिप्लिन, डिसिप्लिन में हमने इन लगाया, इट बिकम्स इन डिसिप्लिन. नोन, अननोन, जब किसी वर्ड के पहले लग गया तो प्रीफिक्स है, बाद में लगेगा सफिक्स है. सो एक्चुअली दे आर मीनिंगलेस, दे हैव नो मीनिंग, बट वेन एवर दे they are joined, whenever they join any word, whenever they are connected to any word, they change the meaning of that word. खुद तो meaningless होते हैं, but whenever they join, they are added, in before any word or after any word, the meaning of that word is changed. So it is meaningless, er. Now let's move to gram. Gram, what is gram? अब इसकी दो meaning आपको पता होगी. एक तो grain है, अर्ली इन द मॉर्निंग, जो फिटनेस फ्रीक सोते हैं, द पीपल हु आर फिटनेस फ्रीक, दे ईट सोक्ड ग्रेन्स, भीगे भीगे हुए चने खाते हैं वो लोग. सो दैट इज ईटेबल, वो ग्रेन है, वो ईटेबल ग्रेन है. एंड अनदर इन द लैंग्वेज ऑफ साइंस, ग्राम. ग्राम इज अ यूनिट ऑफ मेजरमेंट. मेजरमेंट की एक यूनिट है. एक चीज आपको मैं और बताऊं, सपोज यू गो टू अ शॉपकीपर and you ask him 1 kilogram of sugar. आप कहते हो भैया हमें 1 kilogram sugar चाहिए. अब आप बताओ वो sugar को पहले मेजर करेगा या आपको वैसे ही दे देगा. Of course, first of all the shopkeeper, he checks the weight, he measures it. बिना मेजर किए आपको नहीं देगा कोई भी सामान वो. अब क्वेश्चन आता है, why does he measure that particular thing? So just to check its accuracy. वो मेजर करता है जस्ट टू एंश्योर इट्स एक्यूरेसी, कि वो चीज एक्यूरेट है कि नहीं, उसका वेट एक्यूरेट है कि नहीं. नहीं करेगा तो नहीं समझ पाएगा वो. सो अक्सर आपने लोगों को कहते सुना होगा कि भैया नाप तौल के बोलो, बोलते समय ध्यान रखो, नाप तौल के बोलना सीखो. नाप तौल के बोलना, व्हाट डज दिस मीन? यही है नाप तौल के बोलना. अगर आप बोलते समय किसी लैंग्वेज को, बोलते समय लिखते समय, अगर आपने उसको मेजर कर लिया तो डेफिनेटली द लैंग्वेज विल बिकम एक्यूरेट. देयर विल बी नेग्लिजिबल चांसेस ऑफ एरर, उसमें गलतियां नहीं होंगी. सो ग्रामर इज सिंपली द मेजरमेंट ऑफ लैंग्वेज. हम यहां पर किसी सामान को नहीं, लैंग्वेज को मेजर करते हैं. द मेजरमेंट ऑफ लैंग्वेज इज कॉल्ड ग्रामर, और
ग्रामर इज द मेजरमेंट ऑफ लैंग्वेज. हम लैंग्वेज को जब अगर आपने लैंग्वेज को बोलते समय लिखते समय पढ़ अगर आपने मेजर कर लिया सो वो ऑटोमेटिकली वो प्योर है, प्योर हो गई एंड देयर आर नेग्लिजिबल चांसेस ऑफ एरर्स इन दैट. सो आई होप यू हैव अंडरस्टूड द डेफिनेशन. अब जैसे तो डिफाइन, डी फाइन, यहां पर भी आप देखिए डिफाइन, डी फाइन, डी इज प्रिफिक्स फाइन, डी मीन्स गोइंग डाउन. डेफिनेशन निकली कहां से, किसी भी चीज की डेफिनेशन, डेफिनेशन आती कहां से है, डेफिनेशन की डेफिनेशन देखिए, डेफिनेशन की डेफिनेशन, व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ डेफिनेशन. तो डिफाइन इज वर्ब, डेफिनेशन इज नाउन. डी मीन्स गोइंग डाउन, गोइंग इन टू द डेप्थ, डाइविंग इन टू द डेप्थ. एंड फाइन मीन्स प्योर, प्योरेस्ट पार्ट. डेफिनेशन क्या होती है, वेन यू डाइव इन टू द डेप्थ ऑफ एनीथिंग एंड गेट इट्स प्योरेस्ट पार्ट, यू जस्ट गेट इट्स एसेंस. डेफिनेशन में क्या होता है, आप उसके जिस्ट को, आप उसके एसेंस को बाहर निकालते हो ना. डी गोइंग डाउन, फाइन मीन्स टेकिंग आउट द फाइनेस्ट पार्ट. डेफिनेशन बन गया, डिफाइन हो गया. तो आप किसी भी चीज को आप समझने की कोशिश करिए. सो ग्रामर इज मेजरमेंट ऑफ लैंग्वेज. हम स्टेप बाय स्टेप चल रहे हैं ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर रहे. नेक्स्ट वी मूव टू वर्ड. व्हाट इज अ वर्ड, लेटर्स आपने समझ लिए, अल्फाबेट फैमिली के मेंबर्स हैं, हम उनमें से पिक करते हैं लेटर्स. के बाद हम वर्ड को, सेंटेंस को फ्रेम करने से पहले के प्रोसेसेस हैं ये. व्हाट इज अ वर्ड, वर्ड इज अ मीनिंगफुल यूनिट ऑफ लेटर्स. ध्यान दीजिएगा, बहुत ही कंसाइज डेफिनेशन है. व्हाट इज अ वर्ड, अ मीनिंगफुल यूनिट ऑफ लेटर्स. सिंपली आप यूनिट ऑफ लेटर्स नहीं लिख सकते, ग्रुप ऑफ लेटर्स नहीं लिख सकते. अगर आपने लिख दिया ग्रुप ऑफ लेटर्स तो इट विल बी कंसीडर्ड इन करेक्ट डेफिनेशन. व्हाट इज अ वर्ड, मीनिंगफुल यूनिट ऑफ, मीनिंगफुल ग्रुप ऑफ लेटर्स. ग्रुप ऑफ लेटर्स तो होने ही चाहिए, बट दे शुड हैव सम मीनिंग. आप यहां देखो ए टी एल बी ई, इसको हम अगर कहें पढ़िए तो ना हम इसको पढ़ पाएंगे ना बोल पाएंगे. है तो बेटा देखो, ग्रुप ऑफ लेटर्स तो है ना, ग्रुप ऑफ लेटर्स है, यूनिट ऑफ लेटर्स है, बट इट इज नॉट सर्विंग आवर पर्पस, इट इज नॉट गिविंग एनी मीनिंग, इट इज मीनिंगलेस. बट अगर हम इसी को देखो टी ए बी एल ई लिख दें तो इट बिकम स्टेबल. अभी भी देखो यूनिट ऑफ लेटर्स हैं, ग्रुप ऑफ लेटर्स हैं, बट इट इज गिविंग सम मीनिंग, इट इज मीनिंगफुल. सो व्हाट इज वर्ड, वर्ड इज अ मीनिंगफुल यूनिट ऑफ लेटर्स. आई होप आई एम क्लियर टू एवरीवन. नेक्स्ट वी मूव टू फ्रेज. वर्ड के बाद फ्रेज आता है. What is phrase? A group of words without complete meaning. Phrase is, word is group of letters. Phrase is group of words, unit of words without complete meaning. ध्यान रखिएगा बेटा, phrase is a group of words, but it does not give complete meaning. अगर आपने sentence बोला कि my brown hat fell somewhere, Ram and Shyam are going to Mumbai. अब इसी में ये तो complete sentence हो गया. अब जरा ध्यान से देखिए, हमने simply कहा Ram and Shyam, my English teacher. अब यहां पर देखो हमने sentence use किया my English teacher. अक्सर बच्चे गलती करते हैं, ये sentence ही गलत हो गया. कभी आपको never say he is my English teacher. ये ग्रामेटिकल ग्रामेटिकली इनकरेक्ट है. कोई हम अंग्रेज टीचर नहीं होते. माय टीचर ऑफ इंग्लिश, वी आर द टीचर्स ऑफ इंग्लिश, वी आर नॉट इंग्लिश टीचर्स, वी आर द टीचर्स ऑफ इंग्लिश. ध्यान रखिएगा माय टीचर ऑफ इंग्लिश. अगर हमने कहा माय टीचर ऑफ इंग्लिश, व्हाट, आपके माइंड में क्वेश्चन है व्हाट, क्या हुआ, हमने सेंटेंस को कंप्लीट नहीं किया. इट इज गिविंग इनकरेक्ट मीनिंग. माय ब्राउन हैट व्हाट, व्हेन, मतलब आपके माइंड में डाउट बना रहता है. फ्रेज डज नॉट गिव कंप्लीट मीनिंग. राम एंड श्याम, व्हाट हैपेंड टू देम, कहीं ना कहीं क्वेश्चन आता है इसके बाद क्या आगे का क्या.
So phrase is a group of words without complete meaning. Let's move to a sentence now. What is sentence? अक्सर books में लिखा रहता है sentence is a group of words that gives complete meaning. बिल्कुल सही बात है, definition बिल्कुल correct है, but समझना भी जरूरी है. Sentence, जरा ध्यान से देखिए, हमने कहा phrase is a group of words without complete meaning. अब without में से out को out कर दीजिए, out को आप out कर दीजिए, definition को copy कर लीजिए. Without में से out को आपने out किया, अब क्या बन गया? A group of words with complete meaning. What is a sentence? Sentence is a group of words with complete meaning. Group of words भी हैं और complete meaning भी देगा. दूसरी चीज देखो, proper arrangements of words. अगर बेटा proper arrangement of words नहीं होगा तो वो complete meaning दे ही नहीं सकता. अगर मैं कहूं the cat is drinking milk, yes, proper arrangement of words. अभी मैंने इसको उल्टा पुल्टा कर दूं, cat the milk is drinking, आप देखो jumbled हो गए और कोई arrangement of words है ही नहीं. Proper arrangement of words and it should give complete meaning. A group of words with complete meaning and it has proper arrangements of, you know, arrangement of words. अगर इस वर्ड को भी आप जरा ध्यान से देखिए तो इट इज ऑल्सो मेड ऑफ टू वर्ड्स, सेंस सेंटेंस, सेंस प्लस टेंस. सेंस मीन्स नॉलेज, अंडरस्टैंडिंग. अगर हम बात करें सेंस मीन्स नॉलेज, नॉलेज, टेंस. लुक एट दिस वर्ड टेंस. टेंस इज ऑल्सो, यू नो, यू कैन डिवाइड टी फॉर टाइम प्लस सेंस, टाइम प्लस सेंस. अब यहां पर दोनों चीजें हम क्लियर कर लेंगे. व्हाट इज टेंस? टेंस टेल्स अस द सेंस ऑफ टाइम, नॉलेज ऑफ टाइम. टेंस, टी फॉर टाइम और सेंस. टेंस हमें टाइम का सेंस देता है. सबको पता है टाइम कैन बी यू नो अंडरस्टूड इन थ्री वेज, प्रेजेंट पास्ट एंड फ्यूचर. प्रेजेंट पास्ट एंड फ्यूचर. आई एम इन क्लास टेंथ, this is the present. I was in class 9th, past. I will be in class 11th, ye hamara future. To time ka, jab time ka sense de, he is going to Mumbai tonight, he is going to, present, dekho present continuous tense, present ka tense diya, sense de raha present tense ka. So tense tells us the sense of time, aur jo tense ka sense de, jo time ka sense de wo tense hai, और जो टेंस का सेंस दे वो सेंटेंस है. जब आपको सेंटेंस पढ़ के लग जाए कि यार इस टेंस की बात की जा रही है, टेंस मतलब तीन तरीके के हुए, प्रेजेंट पास्ट और फ्यूचर. जैसे आपको टेंस का नॉलेज हो जाए इस टेंस में बात की गई. आई हैड गॉन टू आगरा, आई हैड गॉन, देखो समझ में आ गया, पास्ट की बात की जा रही है. जैसे आपको टेंस का नॉलेज हो वो सेंटेंस हो जाएगा. अब ध्यान दो, सेंटेंस ऑल्सो गिव्स द सेंस ऑफ टेंस. A sentence also tells us or gives us the sense of tense. And last but not the least, if there are no arrangements of words, अक्सर कई बार competitive exams में questions आते हैं, उसमें syntax error पूछा जाता है. एक sentence को कई parts में divide, A, B, C, D, E divide कर दिया जाता है और उसमें कहीं ना कहीं error होती है. वो error किसी भी type की हो सकती है, नाउन प्रोनाउन की भी हो सकती है, कंजंक्शन की हो सकती है, प्रेपोजिशन की हो सकती है, वर्ब की हो सकती है, और पूछा जाता. अच्छा, कई बार सेंटेंस भी जंबल्ड कर दिए जाते हैं. अगर प्रॉपर अरेंजमेंट ऑफ वर्ड नहीं है तो इट कम्स अंडर सिंटैक्स एरर. व्हाट इज सिंटैक्स एरर? सिंटैक्स एरर का सिंपल सही मतलब है कि देयर विल बी नो प्रॉपर अरेंजमेंट ऑफ वर्ड्स. अगर प्रॉपर अरेंजमेंट ऑफ वर्ड्स हो जाएगा तो इट विल बिकम अ परफेक्ट सेंटेंस. सो आई होप दिस मच पोर्शन इज क्लियर टू एवरीवन. So I hope you have understood what a sentence is. Proper arrangements of words. If there is no arrangement of words, it will be a syntax, you know, syntax error. अगर मैं आपसे कुछ sentences बोलूं, जरा आप इन sentences को ध्यान से देखिए. अगर मैं कहूं मुझे काट कर आम खिलाओ, ध्यान से सुनिए sentence को, मुझे काट कर आम खिलाओ, है तो sentence. But do you see that? Is there
प्रॉपर अरेंजमेंट्स ऑफ वर्ड्स, बिल्कुल नहीं। मुझे आम को काट कर खिलाओ, लेकिन हमने क्या बोला, मुझे काट कर आम खिलाओ। प्रॉपर अरेंजमेंट ऑफ वर्ड्स की बात करेंगे हम। मुझे ताजा भैंस का दूध पिलाओ, मुझे ताजा भैंस का दूध पिलाओ। देखिए जरा इस सेंटेंस को, देखने में तो लग रहा है सेंटेंस है, बट इसमें प्रॉपर अरेंजमेंट ऑफ वर्ड्स नहीं है। भैंस का ताजा दूध होगा ना, बच्चे को उबाल कर दूध पिलाओ, बच्चे को उबाल कर दूध पिलाओ। बच्चे को उबालना है या दूध को उबालना है? बच्चे को दूध उबाल कर पिलाओ। सो अगर प्रॉपर अरेंजमेंट्स ऑफ वर्ड्स नहीं हो रहे हैं, मेहमान को प्लेट में रखकर खाना दो, मेहमान को प्लेट में रखकर खाना दो। मेहमान को रखना है प्लेट में कि खाने को प्लेट में रखना है? सो ध्यान रखना है, अगर प्रॉपर अरेंजमेंट ऑफ वर्ड्स नहीं है तो वो सेंटेंस की कैटेगरी में नहीं आएगा। लेट्स मूव टू अनदर यू नो पार्ट, इट इज पार्ट्स एन इंपॉर्टेंट पार्ट, पार्ट्स ऑफ स्पीच। बिफोर वी अंडरस्टैंड द डिफरेंट पार्ट्स ऑफ स्पीचेस, लेट्स अंडरस्टैंड व्हाट अ पार्ट ऑफ स्पीच इज। देखो बेटा, जब भी हम कोई सेंटेंस बोलते हैं तो सेंटेंस इज मेड अप यू नो वर्ड्स। सेंटेंस इज अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स, और उन वर्ड को जब हम यूज के अकॉर्डिंग, इन अ सेंटेंस वी यूज वर्ड्स, एंड वेन एवर दोज वर्ड्स एज पर देयर यूज वी फ्रेम अ सेंटेंस विद द हेल्प ऑफ वर्ड्स, एंड दोज वर्ड्स अकॉर्डिंग टू देयर यूजेस, अकॉर्डिंग टू देयर फंक्शंस, दे आर डिवाइडेड इंटू 8 कैटेगरीज। उन्हीं वर्ड को उनके फंक्शन के अकॉर्डिंग हम जो वर्ड्स का यूज करते हैं एक सेंटेंस में, एक सेंटेंस में हम कंजंक्शन, प्रेपोजिशन, नाउन, प्रोनाउन, वर्ब, एडजेक्टिव, हम जिनका भी यूज करते हैं सबके फंक्शन अलग हैं, रोल्स अलग हैं। हम उन्हीं को उनके फंक्शन और वर्क के अकॉर्डिंग 8 पार्ट्स में कैटेगराइज करते हैं। इट इज कॉल्ड पार्ट्स ऑफ स्पीच। देयर आर 8 पार्ट्स ऑफ स्पीचेस, एंड द फर्स्ट इज नाउन। बचपन से आप पढ़ते चले आ रहे होगे, अक्सर बच्चे रटते रहते हैं, नाउन इज द नेम ऑफ पर्सन, प्लेस और थिंग, नेमिंग वर्ड्स आर कॉल्ड नाउन। ये बुकिश डेफिनेशन को वो रटते रहते हैं, क्रम करते रहते हैं, मगअप करते रहते हैं। बट बहुत सिंपल, आप एक बच्चे के कॉन्सेप्ट को नहीं क्लियर कर पाओगे। नाउन सिंपली मींस, आप बच्चे को समझाइए कि तुम्हारे आसपास जो भी कुछ दिख रहा है, तुम जो कुछ भी फील कर पा रहे हो, वो सब नाउन है। व्हाट इज नाउन? वट एवर वी सी एंड फील। वो तो डेफिनेशन सही है ही है, नाउन इज द नेम ऑफ एनी पर्सन, प्लेस और थिंग, बट वट एवर वी सी, वट एवर वी फील, दैट इज नाउन, वो सब नाउन है। अब बच्चा आपसे, वो बच्चा खुद ही एग्जाम्पल दे डालेगा, सर टेबल नाउन है? यस ऑफकोर्स नाउन है। फैन नाउन है? यस बिल्कुल नाउन है। ये डोर नाउन है, चेयर नाउन है, हम, मैं, आप, सब नाउन है। बाहर ट्रीज हैं, सब नाउन है। नाउन को हम बाद में क्लासिफाई कर लेंगे 5 पार्ट्स में। प्रॉपर नाउन, व्हाट इज प्रॉपर नाउन? पी फॉर प्रॉपर, पी फॉर पर्टिकुलर, पर्टिकुलर नेम ऑफ एनी पर्सन, प्लेस और थिंग। एक लड़का है, लड़के को हमने एक नाम दे दिया, लड़के को हमने सुरेश, रमेश, कुछ भी नाम दे दिया। अब वो प्रॉपर नेम दे दिया, वो प्रॉपर नाउन हो गया। ट्रीज हैं बाहर, हमने ट्री को एक नाम, नीम, मैंगो, कुछ भी दे दिया, एक प्रॉपर नाम दे दिया। रिवर है, हमने रिवर को एक नाम दे दिया, द गंगा, द यमुना, सरस, आपने जो भी नाम दे दिया, एक प्रॉपर, पर्टिकुलर, पी फॉर प्रॉपर, पी फॉर पर्टिकुलर, पर्टिकुलर नेम। एक गर्ल है, हमने उसको नाम दे दिया, गर्ल को हमने नाम दिया, वो नाम उसका जो पर्टिकुलर नेम है, दैट इज प्रॉपर नाउन। कॉमन नाउन, व्हाट इज कॉमन नाउन? सेम क्लास, सेम काइंड, विच बिलोंग्स टू सेम कैटेगरी। बॉय, बहुत सारे बॉयज हैं, गर्ल बहुत सारे, रिवर्स बहुत सारे हैं, माउंटेन्स बहुत सारे हैं, जो एक जैसे, ट्रीज बहुत सारे हैं, रिवर्स बहुत, जो एक कैटेगरी की है, लेकिन जैसे आप उनको नाम दे देते हो, इट बिकम्स प्रॉपर नाउन, और जो एक ही कैटेगरी का है वो कॉमन नाउन में आता है। फिर आता है एब्स्ट्रैक्ट नाउन। व्हाट इज एब्स्ट्रैक्ट? कोई भी चीज एब्स्ट्रैक्ट है, विच कैन नॉट बी सीन और टच्ड, इट कैन ओनली बी फेल्ट। एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्या है? वी कैन फील ओनली, वी कैन फील ओनली। हंगर, मुझे भूख लगी है,
आप भूख को देख नहीं सकते हो, हंगर को आप देख नहीं सकते हो, बट लगी है, भूख लगी है। लव, एंगर, आप देखिए इन चीजों को हम लोग देख नहीं सकते बट हम फील कर सकते हैं, सो इट बिकम्स एब्स्ट्रैक्ट नाउन। फोर्थ है मटीरियल नाउन। मटीरियल मींस व्हिच रेफर्स टू अ सब्सटेंस। इट्स अ वुडन टेबल, इट इज मेड अप ऑफ वुड, वुड से बना है तो वुडन टेबल है, वुड से बना, इट इज अ मटीरियल। गोल्ड, रिंग, रिंग किसकी है? गोल्ड की है, एक सब्सटेंस, एक मटीरियल को रेफर कर रहा है। आयन, विंडो, विंडो किसका है? आयन का है, आयन का विंडो है, तो आयन एक मटीरियल हो गया। लास्ट में हम आते हैं कलेक्टिव नाउन। कलेक्टिव, कलेक्शन, इट रेफर्स टू अ ग्रुप, व्हिच रेफर्स टू अ ग्रुप, इट कम्स यू नो अंडर कलेक्टिव नाउन। क्लास, हमने कहा क्लास, क्लास इज अ ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स, एक बच्चे से क्लास नहीं हो सकती, क्लास इज अ ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स, तो क्लास इज कलेक्टिव नाउन। आर्मी, आर्मी क्या है? ग्रुप ऑफ सोल्जर्स। बुके, बुके क्या है? बंच ऑफ फ्लावर्स। सो जब भी हम किसी ग्रुप की कलेक्शन की बात करेंगे इट विल कम अंडर कलेक्टिव नाउन। सो नाउन को हम बाद में डिटेल में स्टडी करेंगे, नाउन को नंबर के अकॉर्डिंग डिवाइज कर लेंगे, फिर अलग अलग कैटेगरीज हम लोग पढ़ेंगे। अभी शॉर्ट में समझिएगा, व्हाट एवर वी सी और फील दैट इज नाउन। नेक्स्ट वी कम टू प्रोनाउन। व्हाट इज प्रोनाउन? अगर मैं कहूं, सपोज एक लड़का रवि है, अगर उसके फादर हर दिन, रवि जल्दी उठ जाओ, स्कूल नहीं जाना क्या? रवि मुझे भी ऑफिस जाना है, जल्दी करो, मम्मी को बोलो, रवि उठो जल्दी से, मेरे शूज ले आओ, रवि मेरे कपड़े ले आओ, रवि देखो मेरे कपड़े आयन हुए कि नहीं, रवि देखो मेरा लंच बॉक्स पैक हुआ कि नहीं, रवि तुमने अपनी यूनिफॉर्म आयन की, जो भी है। अगर बार बार हम रवि, एक आपके पापा अगर बार बार आपका नाम ले करके या किसी को भी ऐसे अगर बुलाएंगे तो एक बार आपको ऐसा लगेगा कि यार मैं अकेले काम करके थक जा रहा हूं, आप कहोगे ऐसा है अब इतना काम मैं अकेले नहीं कर सकता, अकेले मैं इतना सारा काम नहीं कर सकता हूं, रवि थक गया है अब, मम्मी मैं इतना काम नहीं कर सकता, अब एक नौकर रख लीजिए अब। सो जो नाउन साहब थे ये अकेले पहले तो मैनेज किया इन्होंने काफी दिन तक, फिर इनसे अकेले इतना काम नहीं हो रहा था, ये थकने लगे काम करके, और एक टाइम ऐसा आया कि इन्होंने अपने हाथ खड़े कर दिए कि भैया अब हमसे इतना काम नहीं हो सकता, मैं अकेले इतना काम नहीं कर सकता, अब मुझे एक नौकर चाहिए, एक हेल्पिंग हैंड चाहिए, मुझे एक हेल्पर चाहिए, हेल्पिंग हैंड चाहिए। तो नाउन साहब को, नाउन अंकल को एक प्रोनाउन अंकल दिए गए। तो प्रोनाउन क्या है? प्रोनाउन इज द सर्वेंट ऑफ नाउन, हेल्पिंग हैंड ऑफ नाउन। लेकिन अगर आप को डेफिनेशन के अकॉर्डिंग समझना है, सो द वर्ड्स दैट आर यूज्ड इन प्लेस ऑफ नाउन, नाउन की जगह पर हम जिन वर्ड्स को यूज करेंगे वो प्रोनाउन होंगे। द वर्ड्स दैट आर यूज्ड इन प्लेस ऑफ नाउन और द वर्ड्स दैट टेक द प्लेस ऑफ नाउन। जैसे अब रवि है, हम बार बार रवि का रेपिटेशन ना हो, रोहित का रेपिटेशन ना हो, काजल का रेपिटेशन ना हो, श्रुति का रेपिटेशन ना हो किसी नाम नेम का, तो हमने उसको एक प्रोनाउन दे दिया, ही, शी, इट, आई, वी, यू, दे। सो ये सारी क्या हो गए बेटा? अगर हम बात करें एग्जाम्पल्स की, ही, शी, इट, आई, वी, यू, दे, एटसेट्रा। अक्सर आपने देखा होगा बेटा कि हम, एक चीज और बता दूं आपको, ETC, पॉइंट टू बी नोटेड, यहां मैं स्टार लगा के लिख दे रहा हूं, ETC। बहुत से बच्चों ने यह वर्ड जरूर देखा होगा, ETC, व्हाट डज दिस मीन? ETC, इट्स अ लैटिन वर्ड, लैटिन एब्रीविएशन इज, ये लैटिन से निकाला गया है, एंड इट्स लैटिन एब्रीविएशन इज एटसेट्रा, etcetera means and so on, etcetera and so on। एक वर्ड आपने और देखा होगा, eg, example की स्पेलिंग में कहीं जी तो होता ही नहीं, आप देखो example की स्पेलिंग में कहीं भी जी आता है? कहीं नहीं आता, तो ये जी आया कहां से? ये भी लैटिन का ही एब्रीविएशन है, लैटिन का ही वर्ड है, exemplar gratia।
exemplify gratia, for example, which means for example, exemplify gratia, for example. So pronouns are those words which take the place of noun, which are used in place of noun. Next we move to adjective. Please check the pronunciation also. It's not adjective. Don't say adjective. D is silent over here. It's adjective. There are some more similar words which have same pronunciation. आप देखिए यहां पर मैंने लिखा है मैथ्स में अक्सर ये वर्ड यूज होता है और बच्चे इसको एडजस्टेंट बोलते हैं एडजस्टेंट बट हियर ऑल्सो यू नो डी साइलेंट इट बिकम्स एडजस्टेंट एडजस्टेंट एंगल होता है एडजस्टेंट एडजस्ट नॉट एडजस्ट इट्स एडजस्ट एडजस्टेंट एडजेक्टिव एडजेक्टिव एडजस्टेंट एडजस्ट सो व्हाट इज एडजेक्टिव एडजेक्टिव्स आर दोज वर्ड्स That tell the quality of noun and pronoun. जो noun और pronoun की quality को बताए वो adjective है. Adjectives are those words that tell the quality of noun and pronoun. रवि एक लड़का है ठीक है मान लिया रवि is a boy. कैसा लड़का है हमने कहा रवि is a good boy, bad boy, tall boy, thin boy, मोटा है लंबा है पता कैसा लड़का है लंबा है मोटा है छोटा है तगड़ा है मोटा जो भी हम उसको एक हमने एडजेक्टिव दे दिया सो एडजेक्टिव्स आर दोज वर्ड्स व्हिच टेल द क्वालिटी ऑफ नाउन एंड प्रोनाउन लंबा छोटा काला गोरा मोटा पतला कुछ भी है वो क्या है एडजेक्टिव की कैटेगरी में आएगा ही इज अ मैन कैसा आदमी है ही इज एन ओल्ड मैन यू आर वेयरिंग अ शर्ट कैसी शर्ट ही इज वेयरिंग अ येलो शर्ट शर्ट के लिए हमने एडजेक्टिव यूज कर दिया एडजेक्टिव कौन सा यूज कर दिया येलो डिफरेंट कलर्स में सो आप एडजेक्टिव समझिएगा वर्ड्स दैट टेल द क्वालिटी दैट क्वालिफाई नाउन और प्रोनाउन जो भी वर्ड्स नाउन और प्रोनाउन की क्वालिटी को बताएंगे दे विल बी कॉल्ड एडजेक्टिव वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट्स ऑफ स्पीच वर्ब अक्सर बच्चे कंफ्यूज रहते हैं मैं इसका अलग से वीडियो भी बनाऊंगा वर्ब का अलग से वीडियो बनेगा लेकिन अभी के लिए आप समझिए अगर जब भी वर्ब माइंड में आए तो बेटा एक चीज समझिएगा वर्ब्स आर ऑफ टू काइंड्स हमेशा ध्यान रखिएगा वर्ब्स आर ऑफ टू काइंड्स दो तरह की वर्ब्स हैं वन इज वर्ब ऑक्सिलियरी विच आर ऑल्सो कॉल्ड हेल्पिंग वर्ब्स तो अब यह कंफ्यूजन बिल्कुल नहीं होना चाहिए कि ऑक्सिलियरी और हेल्पिंग वर्ब अलग अलग होती हैं बोथ आर सेम auxiliaries are also called helping verbs either you can call them verb auxiliary or you can call them helping verb auxiliary ka matlab hi helping hota hai kyunki wo help karta hai baad mein samjhayenge kiski help karta hai kaise karta hai pehli ho gayi verb auxiliary dusri ho gayi main verb ab dono main aapko aur clearly samjhata hu kisi bhi sentence mein auxiliary verb aapko zarur dikhti hogi helping verb is am are was were has have can could may might do does will would shall should ye sab kya hai auxiliary verbs hain ye sab helping verbs hain to ab kahoge sir main verb kya hai to are bhai sahab main verb wo hain jinki forms hoti hain they have forms verb ki aapne forms zarur padha hoga first form second form third form but total 5 form hoti hai sahab फर्स्ट फॉर्म सेकेंड फॉर्म थर्ड फॉर्म आई एन जी फॉर्म यस और ई एस फॉर्म भी होती है गो वेंट गॉन गोइंग गोज स्लीप स्लेप्ट स्लेप्ट स्लीपिंग स्लीप्स राइट रोट रिटन राइटिंग राइट्स ये 5 फॉर्म है मेन 3 फॉर्म्स हैं या मेन वर्ब को आप हमने कहा वर्ब दैट शोज एक्शन और मूवमेंट जो एक्शन और मूवमेंट को शो करे मेन वर्ब को समझने का एक सिंपल तरीका और भी है कोई भी वर्ड जिसकी मीनिंग में लास्ट में ना निकले ना कोई भी वर्ड जिसकी मीनिंग में लास्ट में ना निकले सब मेन वर्ब है गो गो मीन्स जाना ना गो कम आना ईट खाना स्लीप सोना रन दौड़ना प्ले खेलना प्लक तोड़ना बीट मारना या पीटना राइट लिखना रीड पढ़ना प्लक तोड़ना फॉल गिरना आप देखो कोई भी सब में जिस आप चेक कर लो इन सब की फॉर्म्स भी आपको मिल जाएंगी फॉल फेल फॉलन प्लक प्लग्ड प्लक्ड कम केम कम इन सब की फॉर्म्स भी आ जाएंगी सो वर्ब्स
ऑक्सिलरी वर्ब, मेन वर्ब, दोनों को हमने डिफरेंशिएट भी कर दिया है। तो यहां पर वर्ब क्या है? दैट शोज एक्शन। द बॉय इज रनिंग, द बॉय इज रनिंग, रन, रन मीन्स दौड़ना, विच इज वर्ब की फोर्थ फॉर्म हो गई, आईएनजी फॉर्म, बट रन, रन इज इट यू नो इट इज शोइंग एक्शन। द लिटिल बॉय स्लीपिंग, स्लीप, सोना, देखो एक्शन शो कर रहा है। ही इज प्लकिंग फ्लावर्स, प्लक, एक्शन को शो किया गया। सो वर्ब शोज एक्शन। अब आते हैं एडवर्ब पर। व्हाट आर एडवर्ब्स? वर्ड्स दैट टेल द क्वालिटी। अक्सर बच्चों को लगता है, ध्यान दीजिएगा, बच्चे को यही डेफिनेशन पता होती है कि एडवर्ब्स आर दोज वर्ड्स दैट टेल द क्वालिटी ऑफ वर्ब, बट ऐसा नहीं है। एडवर्ब्स टेल द क्वालिटी ऑफ वर्ब, एडवर्ब एंड एडजेक्टिव। ये वर्ब की तो क्वालिटी बताते ही हैं, खुद की भी क्वालिटी बताते हैं, अपनी भी खूब बड़ाई करते हैं, खुद को भी खूब अप्रिशिएट करते हैं, और एडजेक्टिव की भी क्वालिटी बताते हैं। हमने तीन एग्जांपल्स लिखे हैं, शायद आपको मैं समझा पाऊं। अब आप ये तो ध्यान में रखिएगा कि एडवर्ब्स टेल द क्वालिटी ऑफ वर्ब, एडवर्ब खुद की भी क्वालिटी, वर्ब की भी क्वालिटी, वर्ब की क्वालिटी बताएंगे, खुद की भी क्वालिटी बताएंगे, एंड एडजेक्टिव की भी क्वालिटी बताएंगे। फॉर एग्जाम्पल, हाउ कैन वी से दैट एडवर्ब्स टेल द क्वालिटी ऑफ अ वर्ब? देखो, रवि रन्स फास्ट, रवि, रवि इज नाउन, सब्जेक्ट, आप सब्जेक्ट कह लीजिए, रवि इज नाउन। दूसरा देखिए, रन, रन इज दौड़ना, एक्शन और मूवमेंट, वर्ब, इट इज अ वर्ब, ये वर्ब हो गई, ये नाउन हो गया। कैसे? सेंटेंस यहां भी कंप्लीट है, रवि रन्स, बट रवि कैसे दौड़ता है? रवि रन्स फास्ट, तो इट बिकम्स एडवर्ब। हियर दिस वर्ड फास्ट टेल्स द क्वालिटी ऑफ रन, ये दोनों देखिए, इट टेल्स द क्वालिटी ऑफ रन, सो इट बिकम्स एडवर्ब। सो इट इज टेलिंग द क्वालिटी ऑफ वर्ब हियर। द ओल्ड मैन इज वॉकिंग, ठीक है, द ओल्ड मैन इज वॉकिंग। अभी मैंने कहा द ओल्ड मैन इज वॉकिंग स्लोली, वॉकिंग इज वर्ब, कैसे टहल रहा है, कैसे चल रहा है, स्लोली वॉकिंग, वर्ब की क्वालिटी को बताया, एडवर्ब हो गया। क्वालिटी ऑफ एडवर्ब, खुद की क्वालिटी देखो कैसे बता रहा है, रवि रन्स, रवि इज नाउन, रन इज वर्ब, फास्ट, हम देखो रवि रन्स वेरी फास्ट इज एडवर्ब, यहां देखो फास्ट एडवर्ब थी, रवि दौड़, रवि तेज दौड़ता है, रवि तेज दौड़ता है, तो फास्ट इज एडवर्ब, ये एडवर्ब थी, पहले भी थी, लेकिन देखो अब फास्ट को भी इसने क्या कर दिया, वेरी फास्ट, एक्सट्रीमली फास्ट, अब वेरी, वेरी इज ऑल्सो एडवर्ब, ये दोनों एडवर्ब हो गए यहां पर, इसने खुद की भी क्वालिटी बता दी। क्वालिटी ऑफ एडजेक्टिव जरा देखिए, रवि इज वेरी गुड बॉय, रवि गुड, गुड इज गुड, बैड, अच्छा बुरा, मोटा पतला, ये सब मैंने भी बताया, दे आर एडजेक्टिव्स, सो गुड, गुड इज एडजेक्टिव, इट इज एडजेक्टिव। गुड कैसा लड़का है, कितना अच्छा, वेरी गुड, यानी इट इज एडवर्ब, वेरी इज एड, वेरी गुड, हियर वेरी इज क्वालिफाइंग एडजेक्टिव, वेरी इज टेलिंग द क्वालिटी ऑफ गुड, सो एडजेक्टिव की भी क्वालिटी बताया। So adverbs, they tell the quality of verb, adverb and adjective. I hope it is clear. Now let's move to preposition and other parts of speech. ये सारे videos अलग-अलग भी आपको separately मिलेंगे. Preposition, what are prepositions? The words that tell the relation or position. कोई भी word जो relation बताए, position बताए, आपने किसी sentence में जरूर होगा. अगर हम example, exemplary gracia की बात करें, तो इन, ऑन, एट, अपॉन, ये सारे क्या है, एटसेट्रा, ये सारे प्रेपोजिशंस होते हैं। अभी मैं कहूं द बुक इज ऑन द टेबल, बुक की पोजीशन देखिए, प्रेपोजिशन टेल्स द पोजीशन, द बुक इज ऑन द टेबल, बुक की पोजीशन क्या है, ऑन द टेबल, ऑन इज प्रेपोजिशन। द चिल्ड्रन आर टेकिंग अ बाथ इन द इन इन द रिवर, बच्चों की पोजीशन देखिए, उनका रिवर रिलेशन देखिए आप, इन द रिवर, सो इन इज प्रेपोजिशन। द कैट जंप्ड अपॉन द रैट, कैट का मूवमेंट देखिए, अटैक किया उसने रैट पर, अपॉन द रैट, अपॉन इज प्रेपोजिशन।
सो द वर्ड्स दैट टेल द रिलेशन पोजीशन वो सारे प्रेप हम इसको बाद में डीप में डिस्कस करेंगे, अभी डेफिनेशन क्लियर होनी चाहिए. द वर्ड्स दैट टेल द रिलेशन और पोजीशन. कंजंक्शन, कंजंक्शंस आर ऑल्सो कॉल्ड लिंकर्स, द वर्ड्स दैट ज्वाइन टू सेंटेंसेस. कुछ ऐसे भी वर्ड्स आपने देखे होंगे विच ज्वाइन टू सेंटेंसेस. आप देखिए एंड, बट, एज वेल एज, बिकॉज, ये सारे द वर्ड्स दैट बहुत सारे हैं, द वर्ड्स दैट ज्वाइन टू सेंटेंसेस दे आर कॉल्ड कंजंक्शंस, दे आर ऑल्सो कॉल्ड कनेक्टर्स, दे आर ऑल्सो कॉल्ड लिंकर्स, क्योंकि ये दो सेंटेंसेस को ज्वाइन करने का काम करते हैं. लास्ट बट नॉट द लीस्ट, आप देखिए इंटरजेक्शन, बहुत ध्यान समझिएगा व्हाट इज इंटरजेक्शन. इंटरजेक्शन यू नो आप कहें या प्लूरल में, इंटरजेक्शंस आर दोज वर्ड्स दैट शो इमोशंस, दैट एक्सप्रेस इमोशंस, दे एक्सप्रेस सडन फीलिंग ऑफ जॉय, सडन फीलिंग ऑफ हैप्पीनेस, एक्साइटमेंट, सरप्राइज, पेन, हैप्पीनेस. अचानक, अभी अचानक से मैं गिर जाऊं पढ़ाते हुए तो आपके मतलब बिना सोचे समझे, सीधे समझिए बेटा, इंटरजेक्शंस आर दोज वर्ड्स विच कम आउट फ्रॉम अवर माइंड एंड हार्ट, अवर माउथ विदाउट थिंकिंग एनीथिंग, जो बिना सोचे समझे मैं पढ़ाते पढ़ाते गिर जाऊं तो आपके मुंह से जो भी निकलेगा, बहुत अच्छा हुआ, बहुत अच्छा हुआ, मेरे जो भी आप बोलोगे, अरे ओह, जो भी आप बोलोगे उस समय आपके मुंह से जो भी कुछ निकलेगा वो इंटरजेक्शन ही होगा. सडन फीलिंग ऑफ जॉय भी हो सकती है, हुरे, बहुत जब एक्सट्रीम फीलिंग ऑफ हैप्पीनेस, हुरे, तो वो भी सडन फीलिंग ऑफ जॉय. सौरो, एलाश, एलाश आपके मुंह से निकला. आउच, आपके पैर में चोट लगती है, आउच. व्हेन यू आर ब्रूज्ड, यू ब्रूज योर नी, आपके मुंह से निकला आउच. ओह, ऑल दीज एक्सप्रेशंस, ऑल दीज इमोशंस, दे आर कॉल्ड इंटरजेक्शन. और इंटरजेक्शन के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंटली वी यूज एक्सक्लामेशन मार्क, मार्क ऑफ एक्सक्लामेशन, हम लोग एक्सक्लामेटरी मार्क का यूज करते हैं. एक चीज बच्चे और कंफ्यूज करते हैं बेटा कि सर एक्सक्लामेटरी सेंटेंस और इंटरजेक्शन में क्या डिफरेंस है. अभी जब सेंटेंसेस के आप पार्ट्स पढ़ोगे तो मैं समझाऊंगा आपको, अभी आप समझिए इंटरजेक्शन और एक्सक्लामेटरी सेंटेंस में क्या डिफरेंस है. इंटरजेक्शन आर दोज पर्टिकुलर वर्ड्स, इंटरजेक्शंस आर दोज स्पेसिफिक वर्ड्स, एलाश, हुर्रे, आउच, ओह, ये जो स्पेसिफिक वर्ड्स हैं दे आर कॉल्ड इंटरजेक्शन. एंड व्हेन दे आर यूज्ड इन अ सेंटेंस द होल सेंटेंस बिकम्स एक्सक्लामेटरी सेंटेंस. हमने कहा हुर्रे, अब सिंपल एक सिंगल वर्ड है हुर्रे, मार्क ऑफ एक्सक्लेमेशन, ये इंटरजेक्शन हो गया. अभी हमने कहा हुर्रे, वी हैव वन द मैच, वी हैव वन द मैच, अब ये सेंटेंस क्या बन गया, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस बन गया. सो इट बिकम्स एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस और इंटरजेक्शंस आर दोज स्पेसिफिक वर्ड्स. सो माय फ्रेंड्स, आई होप टुडेज टॉपिक्स आर क्रिस्टल क्लियर टू ईच एंड एवरी वन ऑफ यू, एंड यू ऑल विल नॉट बी हैविंग एनी काइंड ऑफ डाउट. Just prepare a notes of it, which will be useful to you, you know, later on. We will be back, I hope. So, my dear friends, I hope you have understood today's video, today's learning session, today's teaching, session. So, my friends, I hope you have enjoyed today's session, today's grammar session, learning session, and you will keep all these words in your mind. Very soon, I will be back with new topics. Thank you so much.